नमस्कार दोस्तों, BRS शो में आपका स्वागत है। अगर आप एक 250 गज के साइज़ में 4 BHK प्रॉपर्टी ढूंढ रहे थे तो ये प्रॉपर्टी आप कंसिडर कर सकते हैं। 2.5 CR के अंदर द्वारका के ऊपर बना हुआ प्रॉपर फ्लैट है ये, और इसमें आपको गवर्नमेंट बैंक से लोन भी मिल जाएगा। अगर आप इस प्रॉपर्टी को लेना चाहते हैं तो इसका प्रॉपर्टी कोड यहाँ पे नंबर्स नीचे हैं। आइए मैं दिखाता हूँ आपको ये प्रॉपर्टी, स्टार्ट से लेकर एंड तक देखिए ताकि आपके मन के जो प्रश्न हैं वो इसी वीडियो में क्लियर ऑफ हो जाए। शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको मिलता है चौड़ा गेट, सामने आपके गेट है काफ़ी बड़े साइज़ का, और ये पूरा पार्किंग पोर्शन है। ये 250 गज का प्लॉट है तो इसमें काफ़ी बड़ा पार्किंग पोर्शन निकल के आता है। इस तरफ आपकी 4 मोटर्स होती हैं, ये पूरा पार्किंग स्पेस, और एक तरह से डबल सिक्योरिटी फीचर है। आपकी लिफ्ट को एक्सेस करने के लिए भी आपको यहाँ पे एक डोर मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे आएंगे और अपनी ब्रांडेड ओटिस कंपनी की लिफ्ट को ऑन करके बुलाएंगे नीचे, और फिर हम चलेंगे ऊपर। सो गाइज, यहाँ पे आपको मिलता है इंडिपेंडेंट फ्लोर, यानी कि आपको एक फ्लोर पे सिर्फ एक फ्लैट मिलेगा। ये हमारे फ्लैट के सामने का पोर्शन होता है जिसके ऊपर आप अपना शू रैक एंड ऑल भी प्लेस कर सकते हैं। ये अल्टीमेटली आपका ही स्पेस है, आपके फ्लोर का कॉमन एरिया है। अभी यहाँ से लेके चलते हैं आपको फ्लैट के अंदर, दिखाते हैं आपको फ्लैट। सो गाइज, ये है हमारा 4 BHK फ्लैट जिसके अंदर आपको बहुत ही ज़बरदस्त लिविंग एरिया, डाइनिंग एरिया मिलता है, और जिसमें लेआउट है वो बहुत ही सिंपल है। जैसे ही आप अंदर आओगे, लिविंग डाइनिंग सामने, उसके सामने आपके 2 बेडरूम्स हो जाएंगे। उसके ठीक साथ में आपको मिलेगा गेस्ट वॉशरूम, इस तरफ किचन है और 2 बेडरूम इस तरफ हैं। दोनों ही तरफ वेंटिलेशन बढ़िया मिल जाता है। पीछे शाफ्ट होती है बहुत बड़े साइज़ की, और आगे एक बहुत बड़े साइज़ की बालकनी होती है। तो अगर आप एक बिल्डर फ्लोर लेना चाहते हैं द्वारका के अंदर, तो ये ब्रांड न्यू कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इनके अंदर अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको एक बहुत ही बढ़िया नया नवेला फ्लैट मिल जाता है। अगर आप पुरानी कंस्ट्रक्शन में नहीं जाना चाहते हैं, वेदर इट इज़ अ सोसाइटी CGHS फ्लैट और अ सोसाइटी DDA फ्लैट, तो आप इन ब्रांड न्यू बिल्डर फ्लोर्स को कंसिडर कर सकते हैं। एक्सप्रेस वे के अंदर भी नॉर्मल मतलब लगभग सिमिलर प्राइसिंग ही आ गई है, बट स्टिल दिल्ली इज़ दिल्ली, तो दिल्ली वालों के लिए ये है बेहतरीन प्रॉपर्टी। साइज़ देखिए आपके सामने है, इसमें पूरी फ्लोरिंग पे आपको कहीं पे भी टाइल्स नहीं दिखाई देंगे। दिस इज़ ऑल पत्थर, तो पत्थर का काम किया गया है यहाँ पे। आप में से जिन लोगों को नहीं पता हो तो मैं बता दूं कि पत्थर हमेशा ही टाइल से बहुत ज़्यादा रिच रहता है। लिविंग जो लाइफ होती है उसकी वो भी काफ़ी ज़्यादा होती है। बाकी यहाँ से आप अगर देखते हैं पूरा का पूरा सामने जो TV पैनल है हमारा कुछ इस तरफ प्लेस्ड है, तो इधर आपका पूरा का पूरा लिविंग एरिया बन जाएगा। और ये जो स्पेस है इस तरफ वाला पूरा का पूरा, इसे आप यूटिलाइज कर सकते हैं अपने लिविंग एंड डाइनिंग के कंबाइन पोर्शन की तरह। ऊपर देख लीजिए एक बार, इसमें एक साफ सुथरा डिज़ाइन मिलेगा सीलिंग पे। साइज़ इसको देखते हुए एक बार थोड़ा सा आगे आते हैं, ये है हमारा किचन स्पेस। किचन के अंदर भी आपको काफ़ी बेहतरीन काम क्वालिटी मिलेगी। साइज़ भी बहुत अच्छा है, इस तरफ से इस तरफ देखोगे तो लगभग 12 फुट, और यहाँ से यहाँ तक लगभग 11 फुट के आसपास, 12 बाई 11 का साइज़ है। फ्रिज के लिए स्पेस छोड़ा हुआ है। नीचे पूरा सॉफ्ट क्लोज फंक्शन के साथ में, तो मैं क्या ही बता रहा हूँ, क्यों ही बता रहा हूँ मैं, ये तो मतलब स्टैंडर्ड है आजकल। तो यहाँ पे फुली लोडेड आप मान के चल लो फ्लैट, ऑलमोस्ट लोडिंग मान के चल लो, बस 2 इक्विपमेंट ही तो नहीं है, वरना फुली लोडेड फ्लैट ही है। यहाँ पे आप देखोगे तो ये आपको मिल जाता है हाइड्रोलिक फंक्शन के साथ में। इधर एक शाफ्ट होती है। ये तो हो गई हमारी किचन, ठीक है। अब सामने आप चलेंगे तो हम देखेंगे अपने 2 बेडरूम्स और एक हमारा गेस्ट वॉशरूम। उधर जाने से पहले पीछे के दोनों बेडरूम्स आपको दिखा देता हूँ। ये जो दोनों ही बेडरूम्स हैं हमारी शाफ्ट से कनेक्टेड होते हैं और काफ़ी बड़े साइज़ के होते हैं। आपने हमारे चैनल पे पहले भी कई सारी प्रॉपर्टीज़ देखी होंगी। एक बार इस तरफ आइए, यहाँ से इस तरफ देखिए, काफ़ी अच्छा काम करके दिया जा रहा है। 2 बड़े बड़े वार्डरोब्स हैं, इधर काफ़ी अच्छा स्टोरेज है, और इधर हमारा ड्रेसिंग का अरेंजमेंट दिया जा रहा है। प्लस ऊपर का डिज़ाइन देखो आप, ये रूम के अंदर का डिज़ाइन है। तो रूम के अंदर इतना सारा डिज़ाइन ना कम बिल्डर्स ऐड करते हैं, तो अच्छा लग रहा है, काफ़ी ग्रेसफुल लग रहा है देखने में। साइज़ भी बड़ा ज़बरदस्त है। यहाँ से यहाँ तक लगभग 14 होगा, और यहाँ से यहाँ भी अप्रॉक्सीमेटली 14 होगा। तो 14 बाई 14 का रूम नंबर 1 मान के चलिए। ये हमारा वॉशरूम है, इसके अंदर अटैच वॉशरूम है, 6 फीट ऐसे है,
और यहाँ से सामने आप देखेंगे तो लगभग यहाँ से 11 फीट, 6 बाय 10 या 11 फीट का तो वॉशरूम इसमें आपको मिल रहा है। वैनिटी है, सारी ब्रांडेड फिटिंग्स यूज़ करी हुई हैं जैगुआर की, और यहाँ पे भी आप देखोगे तो इट्स ऑल जैगुआर। तो ब्रांड तो इसमें यूज़ करा ही जाता है जितने भी ये सारे प्रीमियम लग्जरी फ्लोर्स होते हैं। बाकी ये शाफ्ट है, शाफ्ट भी छोटी नहीं होती है, काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ की शाफ्ट है। 6 फीट बाय 8 फीट की तो शाफ्ट ही होगी, 6 बाय 8 की शाफ्ट है जी। ऊपर आप देखोगे तो यही वेंटिलेशन के लिए यूज़ करी जा रही है सारे दोनों रूम्स के लिए। और यहाँ से पीछे चलते हैं तो हम आपको लेके चलेंगे हमारे रूम नंबर 2 में। आ जाइए, ये सेकंड रूम है, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन दे रखा है इसके अंदर। सामने से आप एंटर करते ही क्या देखेंगे, एक तो टीवी पैनल, वो तो मैं इस तरफ से दिखाऊंगा आपको। सामने देखो, ये गोला जो ऐड करा हुआ है ना, ये अच्छा लग रहा है फॉल सीलिंग के अंदर। बाकी इसमें भी अटैच वॉशरूम है, ये हमारी शाफ्ट वाली साइड पे ओपन होता है। एक बार आइए पहले वॉशरूम दिखा देते हैं आपको। ये इसके अंदर आपको वॉशरूम मिलता है 8 फीट बाय 6 फीट के साइज़ में। और एक बार उस पॉइंट पे जाते हैं तो ये है हमारा पूरा रूम, और ये रूम काफ़ी अच्छा दिख रहा है अंदर से। सामने आप देखेंगे तो वार्डरोब्स हैं, इस तरफ आपका ड्रेसिंग का अरेंजमेंट है रेडी होने के लिए, और टीवी पैनल माइंड ब्लोइंग, बहुत ही अच्छा लग रहा है मेरे को ना। प्लेन डिज़ाइन, जो सिंपल और सटल डिज़ाइन होते हैं वो ज़्यादा बेटर लगते हैं। और एक्चुअली में आप खुद देखिए कितना ग्रेसफुल लग रहा है। इसी के अंदर कोई एडिशनल चीज़ कुछ नहीं ऐड करी गई है, बस नीचे एक बार ऐड करा है और ऊपर एक सिंपल शेप ऐड करी है। आइए इसी तरह हम अपने अच्छे साफ़ सुथरे थंबनेल्स को भी बनाते हैं। यहाँ से जैसे हम थोड़ा आगे आएंगे, ये जो काला काला दिख रहा है आपको, दिस इज़ एक्चुअली शाफ्ट। और शाफ्ट को इतने खूबसूरत तरीके से ढका गया है। वैसे मैं दिखा देता हूँ आपको इसके अंदर होता क्या है। क्यूरोसिटी हो रही होगी ना आपको कि इसके अंदर आखिरकार है क्या, तो मैं आपको बता दूँ इसके अंदर आखिरकार ऐसा कुछ नहीं है। बस ये है कि लिविंग एरिया में कनेक्ट होता है ना, इस वजह से इसको इस तरह से ढका जाता है। आइए देख लीजिए एक बार। अब यहीं पे अगर ट्रांसपेरेंट ग्लास लगाया जाता तो ये ग्रेस नहीं निकल के आ पाती है। और यही होती है समझदारी, छोटी छोटी चीज़ों को डिज़ाइन के अंदर किस तरह से आप मिक्स एंड मैच कर सकते हैं। बिल्डर काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं, अच्छा बनाते हैं और अच्छा ही बनाया है यहाँ पे भी। इधर से आप आइए, इधर एक बार ज़रा प्रॉपर्टी का गेस्ट वॉशरूम देखिए, कितना खूबसूरत वॉशरूम है। आराम से आप इसको निहारिए, ड्राई एंड वेट एरिया अलग अलग है पूरा। और बेडरूम्स हमारे यहाँ से शुरू हो जाएंगे। ये हमारी प्रॉपर्टी का बेडरूम नंबर 1 है, कुछ ऐसा दिख रहा है, काफ़ी अच्छा है। साइज़ वाइज भी देखोगे तो 14 बाय 14 होगा ऑन एन एवरेज। थ्रू आउट प्रॉपर्टी में पत्थर ही यूज़ करा हुआ है। एक बार इस वाले पॉइंट पे आइए, उस वाले पॉइंट से ना आपको दोनों चीज़ें दिख जाएंगी। ये टीवी पैनल और एक बहुत ही बड़े साइज़ का वार्डरोब, ये इसमें ऐड करा हुआ है। बाकी यहाँ से आप आइए इसमें, ओहो ये तो लॉक्ड है, सॉरी दोस्तों ये वाला लॉक्ड है। ओपन होता तो ज़रूर दिखाता मैं आपको। बट वॉशरूम के अंदर आप देखोगे क्या, वॉशरूम है, बड़े साइज़ का वॉशरूम है। और ये हमारा इस तरफ आ जाइए, यस, यहाँ से आप देख लीजिए ये हमारा 4th रूम है। साइज़ इसका भी वही होगा 14 बाय 14 स्टैंडर्ड। बाकी जिसको एग्जैक्ट आपको नापना हो तो अपना मेजरिंग टेप के साथ आप नाप सकते हैं, या आजकल तो लेज़र डिवाइसेस आ गए हैं, एक दीवार पे रखो दूसरे डिवाइस पे वो अपना पढ़ के बता देता है। और बाकी आप में से जो आईफोन यूज़ करते हैं लाइडार सेंसर वाला, उसमें से अगर आपको लाइडार चलाने आता हो तो आप उससे भी मेजर कर सकते हैं। मुझे आज तक चलाने नहीं आया, मैं तो वही देख के ही नाप रहा हूँ आज तक। सामने आप देखोगे तो दिस इज़ योर गेट जो आपके गेस्ट वॉशरूम से कनेक्ट होता है। इसको ओपन करते हैं तो गेस्ट वॉशरूम को एक्सेस कर सकते हैं डायरेक्टली एज योर अटैच वॉशरूम। देख लीजिए एक बार, आइए, ये वाला डोर यहाँ पे लग रहा होगा ना, ना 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 ना, यहाँ से दोस्तों ऐसा ऐसे है ये, तो ये अच्छी बात है। इधर नहाओगे ना तो यहाँ से पानी इधर का इधर ही रहेगा, उधर नहीं जाएगा। बट यहाँ पर्दा लगाना पड़ेगा ताकि मतलब छींटे बाहर ना जाए। तो ये इसका मतलब कंसेप्ट है, अच्छा है। पीछे शाफ्ट है। आओ फ्रंट साइड की बालकनी आपको दिखाता हूँ। ये द्वारका सेक्टर 8 के अंदर। सो दोस्तों ये है आपका बहुत बड़ा बालकनी पोर्शन। पीछे जाइए, रुक जाइए।
सो दोस्तों ये काफ़ी बड़े साइज़ की बालकनी है, काफ़ी ज़्यादा बड़े साइज़ की। यहाँ से यहाँ तक आप नापोगे तो लगभग मोटा मोटा 7 फीट लंबी, और वहाँ से यहाँ तक नापी जाए तो ये होगी अप्रॉक्सीमेटली आपकी 25 फुट, लगभग 25 फुट के आसपास। तो 25 बाय 8 छोटा स्पेस तो नहीं होता है। इस पर झूले डालिए, गमले लगाइए, जो आपको लगाना है लगाइए। सामने आपको मिलती है 12 मीटर चौड़ी रोड। 12 मीटर कितना होता है? लगभग 40 फुट होता है, ऑलमोस्ट 40 फुट आप मान के चलो। तो 40 फुट छोटा रोड नहीं होता है, काफ़ी चौड़ा रोड होता है। तो ये कि इसकी काफ़ी बड़ी विशेषता हो जाती है। लोगों को लग रहा है कि द्वारका के अंदर जितने भी सेक्टर्स हैं जहाँ पे बिल्डर फ्लोर्स बनते हैं वो तो बनते ही रहेंगे। दोस्तों बिल्कुल एक्सटेंट आ चुका है, ऑलमोस्ट सारे के सारे प्लॉट्स आर कम्प्लीटली सोल्ड। तो आप ये मान के चलो अब जो गिने चुने प्लॉट्स हैं उस पर ही कंस्ट्रक्शन हो रही है। अगर ले लेते हैं आप प्रॉपर्टीज़ तो अब इनके प्राइजेस अप्रिशिएट भी करेंगे। एक सही टाइम है इस तरह की प्रॉपर्टीज़ में पैसा डालने का, और बिल्डर फ्लो बहुत अच्छा लिविंग एक्सपीरियंस देते हैं, नई प्रॉपर्टीज़ होती हैं। बाकी आपके मन में जो भी सुझाव हो, सजेशन हो, फीडबैक हो, वो आप दे सकते हैं। और जब भी आप द्वारका सेक्टर 8 में आएंगे, प्लेन सुन लीजिए आराम से, हर 1.5 मिनट पे आपको एक प्लेन आता जाता सुनाई देगा। तो इससे घबराना नहीं है, इसको आना है, सुनना है और एक्सपीरियंस करना है। क्योंकि अगर इतना ही परेशान कर रहा होता है ये सबको, तो यहाँ पे कोई रह क्यों रहा होता, या फिर रह कैसे रहा होता। तो सुनी सुनाई बातों पे मत जाइए। इन प्रॉपर्टीज़ को इस तरह से बनाया जाता है कि इसके अंदर आवाज़ ना के बराबर आए। बाकी आप आओ, रहो, देखो, विज़िट करो, एक्सपीरियंस कीजिए इस एरिया को। प्रॉपर्टीज़ अवेलेबल होती हैं तो आपको डेफिनेटली दिखाएंगी जाए। और इसका प्रॉपर्टी कोड हमने इधर डाल दिया है, नंबर्स नीचे लिख दिए हैं जिस पे कॉल करना है। और आपके पास ऐसा कोई भी फ्लैट हो, प्रॉपर्टी हो जिसे आप रेंट आउट या सेल आउट करना चाहते हो, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। लीज़ आउट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं वो हमने बोलना ही बंद कर दिया, क्योंकि लीज़ की प्रॉपर्टी मिलती ही नहीं है। बाकी हम मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।